प्यारा सा बिल्ली का बच्चा अपने दोस्तों के साथ कैरम खेल रहा है। बिल्ली का बच्चा अपने दोस्तों के साथ जीतने की खुशी में उछल रहा है। बिल्ली के दोस्तों ने एकजुट होकर उसे समर्थन दिया और खेल में उत्साह बढ़ाया। खेल के बीच में अचानक एक बिल्ली ने टोकरी गिरा दी, जिससे सभी को हंसी आने लगी। बिल्ली ने एक शानदार शॉट खेला और उसके दोस्त उसे बधाई दे रहे हैं। बिल्ली का बच्चा अपनी जीत का जश्न मना रहा है और बाकी सभी बिल्ली के बच्चे खुश होकर